ये कुछ हमें ऊपर का व्यू दिख रहा है। और ये हमारा रास्ता देखिए, अभी हमारे पत्थरों के जीने बने हुए हैं यहाँ पे, देखिए कितने प्यारे प्यारे स्टेप्स बने हुए हैं, इनको हम चढ़ने वाले हैं। देखिए बहुत ही प्यारे प्यारे स्टेप्स हैं। और ये देखिए बहुत ही विशाल पत्थर है जिसके ऊपर ये पेड़ टूटा हुआ है, ऐसे पड़ा हुआ है। देखिए सॉरी, पेड़ को देखते देखते मैं इतना खो गया कि मैं रास्ता ही भूल जा रहा हूँ कि मुझे इधर जाना है। इतना मुझे प्रकृति से लगाव है जो मैं आपको शब्दों में नहीं बयां कर सकता। कभी कभी मैं एक जगह बैठा हूँ, कोई प्रकृति की ऐसी चीज़ देख लेता हूँ, जैसे आसमान में प्यारे प्यारे बादल देख लिए या पहाड़ की चोटी पे कुछ ऐसा देख लिया कि मैं खो जाता हूँ। तो फिलहाल हमारा रास्ता कुछ ऐसा है।